ये जो हमारा है क्या है, इंटरनेशनल बॉर्डर किसके साथ, पाकिस्तान के साथ। और क्या हुआ था कि पाकिस्तान हमारे इंडिया की तरफ से मिस फायर हो गया था ब्रह्मोस मिसाइल। अब मिस फायर होकर के सोचिए 124 किलोमीटर इधर और 33 किलोमीटर इधर इतना अंदर घुस गया, समझ रहे हैं, मिस फायर होकर के घुस गया। और करीब करीब 150 किलोमीटर क्या रहा, ये पाकिस्तान के एयर स्पेस में रहा और इनको पता ही नहीं चला। और ये क्या किए थे, चाइना वाले का क्या लगा के रखे हैं, एयर मिसाइल डिफेंस सिस्टम, वो भी इसको पता नहीं लगा पाया। तो सोचिए कि क्या किया, इंडिया की तरफ से टेस्टिंग ही तो किया अपने मिसाइल का, ब्रह्मोस मिसाइल का,